गाइस बारिश का तो मौसम आ ही गया। देखिए बारिश हो रहा है इधर। बच्चे बारिश में नहा रहे हैं देखिए। वैसे गाइस घर की बहू होने के नाते मैं बाहर तो ज़्यादा जाती नहीं, खिड़की में से ही देख ले रही हूँ बारिश। और छत पे कौन जाए इतना ऊपर, बाबू सो रही, उसको छोड़ के तो जाना नहीं है। यार ये बारिश तभी होती है जब मेरे पतिदेव घर पे नहीं रहते, जब अपने काम से बाहर चले जाते हैं। बारिश में भीगने का तो मज़ा कुछ अलग ही है। और लाडो जी मेरी सो रही है तो मैं अकेले ही बारिश को देख रही हूँ। बारिश तभी होती है जब पतिदेव घर पे नहीं रहते। बारिश और चाय पकौड़े, इसका मज़ा ही कुछ अलग है, क्यों? बात तो सही है।